नमस्कार, स्वागत अभिनंदन आप सभी दर्शक मित्रों का फिर से एक बार वेदर ऑफ इंडिया चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में आज बताएंगे आने वाले अगले 15 दिनों तक देश भर में बारिश की क्या संभावना रहने वाली है। इस एमडब्ल्यूएफ वेदर मॉडल का क्या फोरकास्ट पूर्वानुमान है वो दिखाने वाले हैं। फिलहाल दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को जल्द ही सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले नेक्स्ट वीडियो की हर जानकारी नोटिफिकेशन है वो जल्द से जल्द मिल सके। तो दोस्तों, इस समय की वर्तमान मौसमी सिस्टमों की बात करें तो डिप्रेशन सिस्टम इस समय उत्तर पश्चिमी ओडिशा, दक्षिणी झारखंड और उत्तरी छत्तीसगढ़ पर बना हुआ है और जल्द ही उत्तर पश्चिमी दिशा में आगे बढ़ते हुए उत्तरी मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की तरफ बढ़ने वाला है। तो देश के हिस्सों में काफी अच्छी बारिश होने की संभावना है। एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन सिस्टम दक्षिण पूर्वी गुजरात पर बना हुआ है और मानसून ट्रफ इस समय मानसून अक्षीय रेखा मध्य भारत में उड़ीसा से लेकर गुजरात तक बनी हुई है। तो इन सारे मौसमी सिस्टमों के प्रभाव से देश के कई राज्यों में काफी व्यापक बारिश की संभावना है। तो अब देखते हैं किस तरह से अगले आने वाले 15 दिनों तक बारिश हो सकती है देश भर में।